पहले इसका छील लिया मैंने, क्या टोपा छीलने के बाद तो ऐसा हो गया है क्या। माचिस किधर गई, रुक गई। इसमें भी ज्यादा दम नहीं था। अब उससे बड़ा लिया है हमने, उसके पिताजी नहीं दादाजी। खड़ा चाहिए, देख लो आजकल सबको खड़ा चाहिए, सोता हुआ किसको नहीं चाहिए, सबको खड़ा चाहिए। भाई माचिस की तो बत्ती नहीं, टिक नहीं, बुखार आ रहा क्या तेरे को। जलेगा, ये जलेगा। मैं तो ऊपर देख रहा, ये देखो इन्होंने कितना प्रदूषण फैला दिया, पूरा कचरा करवा दिया यहाँ पे। अब बारी है परदादा का। ये कौन है, पोती। जल जा फटती तो है इससे सब। लोवान हो गया, बढ़िया करा तो लोवन कर दिया। अबे बंद तो सुतली हम इसके नीचे रख के फोन में कह रहे थे। चलो अब चक्री घुमा लेते हैं एक बार। गिलास को रखेंगे तो चलेगी नहीं। जला तो नहीं है। अबे ऐसे भी दिन आ गए क्या। अबे आ तो रहा सही वीडियो के। अबे जल जाओ रे देश के दुश्मन। ये फूटने वाली चक्की है, यहाँ तक ना। जल ही नहीं रही तो रुक, बत्ती थोड़ी और चोरी कर, अब तो जलेगी। जली जली जली।